अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू मदन मीडिया। आप सुन रहे हैं मोहम्मद मदनी की आवाज़। आज एक बार फिर एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको छींक और उसके फ़वाइद के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरी देखिएगा। तो शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। छींक कभी भी किसी भी वक्त अचानक आ जाती है। इसके हवाले से कई लोग यह समझते हैं कि यह दरहकीकत जरासीम फैलाने का एक जरिया है, और ऐसा समझना कुछ गलत भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस इस छींक के साथ जिस्म से बाहर आते हैं, जो कि इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। मगर ये छींक छींकने वाले शख्स के लिए एक नेमत होती है। इसी वजह से छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने का हुक्म मौजूद है। छींक क्या है? ये हमारे जिस्म का एक मुदाफती निज़ाम है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक हमारे एसाब से होता है, क्योंकि जिस्म में मुज़र सेहत अज्जा के सांसों के जरिए दाखिल होने के सबब एक मुदाफती पैगाम जारी करते हैं, जिसके सबब वो तमाम अज्जा तेज सांसों के साथ छींक की सूरत में हमारे जिस्म से बाहर खारिज हो जाते हैं। अगर इसके फायदे देखे जाए तो ये हमारे जिस्म के लिए इस हवाले से बहुत फायदेमंद होती है कि वो तमाम जरासीम जो हमारे सांस के साथ हमारे जिस्म में दाखिल होकर हमारे फेफड़ों तक मुंतकिल होकर हमें बड़ी बीमारियों में मुब्तला कर सकते हैं, छींक के साथ जिस्म से खारिज हो जाते हैं और हमें बड़ी बीमारियों से बचाते हैं। छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने की साइंसी वजूहात। एक मुसलमान की हैसियत से हदीस की रूह से छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अब जदीद साइंसी तहकीकात से भी ये बात साबित हो चुकी है कि छींक दर हकीकत वो नेमत है जिसके आने के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। छींक के मजीद फायदों की बात करें तो छींक वो अमल है जिसके सबब 1 लाख तक जरासीम एक वक्त में हमारे जिस्म से निकल जाते हैं। छींक के सबब इंसानी सर में मौजूद जरासीम बुखारात की सूरत में निकल जाते हैं, जिससे उनके इन्फेक्शन का खतरा टल जाता है और दिमाग हल्का फुल्का हो जाता है। खतरनाक जरासीम फेफड़ों में दाखिल नहीं हो सकते, इससे कबल ही छींक के सबब जिस्म से खारिज हो जाते हैं। दिमाग ताजगी महसूस करता है, नाक खुल जाता है और सांस लेने के अमल में आसानी हो जाती है। छींक के अमल के दौरान कुदरती तौर पर आंखें बंद हो जाती हैं, जिससे आंखों की खून की नालियों पर दबाव पड़ता है और इसमें मौजूद गर्दो गुबार साफ हो जाता है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, जिसमें मैंने आपके साथ ये इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन शेयर की। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं। वीडियो अच्छी लगने की सूरत में लाइक करके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल को लाजमी प्रेस करें, ताकि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।